सत श्री अकाल दोस्तों, पंजाब वेदर न्यूज़ यूट्यूब चैनल में तुहाडा सारयां दा स्वागत है जी। गल करांगे 7 अगस्त दीआं सूबे पंजाब दीआं खबरां बारे। पहली खबर दोस्तों, पावर निगम दे इंजीनियर शामी 5 बजे तो सवेर 9 बजे तक बंद रखणगे अपने सरकारी फोन जाणो वजह। चोणां नज़दीक आउंदिआं ही पेंडिंग मंगां मनवाउण लई वख-वख एसोसीएशनां एक्टिव हो चुकियां हन। इस लड़ी विच पावर निगम इंजीनियर एसोसीएशन ने भी संघर्ष दा बेगुल वजा दित्ता है। इस लड़ी विच एसडीओ अते उस तों उपर रैंक दे अधिकारियां वल्लों शामी 5 बजे तो लैके सवेर 9 बजे तक अपने सरकारी फोन बंद रखे जाणगे। जानकारी दिंदिआं इंजीनियर एसोसीएशन दे जनरल सकत्तर इंजीनियर अजयपाल सिंह अटवाल ने दस्सिआ कि वीरवार शाम तों एसोसीएशन नाल संबंधित अधिकारियां वल्लों सारे वट्सएप ग्रुप भी लैफ्ट कर दिते गए हन। उन्होंने दस्सिआ कि पिछली बार जदों इंजीनियरां वल्लों फोन बंद रखने शुरू किए गए सन तां मैनेजमेंट वल्लों मंगां मन्नण दा भरोसा दिता गया सी। इस कारण 7 जुलाई नूं फोन बंद रखण दा संघर्ष रोक दिता गया सी अते फोन दिन रात चालू रखने शुरू कर दिते गए सन। इस दौरान मैनेजमेंट नूं 30 जुलाई तक दा समां दिता गया सी, पर इस समां हद दौरान उन्हां दी तनखाह सोध दी मंग नूं पूरा नहीं किया गया। इस कारण एसोसीएशन वल्लों बीते दिनी मैनेजमेंट नूं चिट्ठी लिख के दोबारा संघर्ष करन बारे दस्सिआ गया, पर इस गल नूं ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਫੋਨ ਬੰਦ ਰੱਖਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ 10 ਅਗਸਤ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਸੋਧ ਅਤੇ ਐਸਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਸਕੇਲ 18,030 ਰੁਪਏ ਦੇਣ ਦੀ ਮੰਗ ਪੂਰੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਆਪਣੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸੌਂਪ ਦੇਣਗੇ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਦੋਸਤੋ, ਖੇਡ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਣ ਹੋਵੇਗਾ ਮੇਜਰ ਧਿਆਨ ਚੰਦ ਅਵਾਰਡ। ਖੇਡ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਣ ਮੇਜਰ ਧਿਆਨ ਚੰਦ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹੋਵੇਗਾ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਅਵਾਰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਖੇਡ ਰਤਨ ਸੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਦੀ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਮੇਜਰ ਧਿਆਨ ਚੰਦ ਇੱਕ ਭਾਰਤੀ ਹਾਕੀ ਖਿਡਾਰੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਾਕੀ ਦੀ ਖੇਡ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਮਹਾਨ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਦੋਸਤੋ, ਮਾਂ ਨੇ ਮੋਬਾਈਲ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ 11 ਸਾਲਾਂ ਬੱਚੇ ਨੇ ਫਾਹਾ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤੀ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਇੱਕ ਮਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਨੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਆ ਕੇ ਫਾਹਾ ਲਾ ਕੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਲਈ। ਬੱਚੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਰਾਇਲ ਕਲੋਨੀ ਟਿੱਬਾ ਰੋਡ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹਿਮੰਤ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਥਾਣਾ ਟਿੱਬਾ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਲਈ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈੱਡ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮ੍ਰਿਤਕ ਬੱਚੇ ਦਾ ਪਿਤਾ ਚੰਦਰ ਕਿਸ਼ੋਰ ਸਿਲਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਸਦੇ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਹਨ ਜਿਸ 'ਚ ਹਿਮੰਤ ਵੱਡਾ ਸੀ। ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਉਸ ਨੂੰ 5ਵੀਂ ਜਮਾਤ 'ਚ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਸਕੂਲ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਘਰ 'ਚ ਰਹਿਣ ਕਾਰਨ ਹਿਮੰਤ ਮੋਬਾਈਲ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਦਾ ਆਦੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਉਹ ਗੁੱਸਾ ਕਰਨ ਲੱਗਦਾ। ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ। ਜਦੋਂ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਉਸਦੀ ਮਾਂ ਸੌ ਗਈ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਛੱਤ ਤੇ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਥਰੂਮ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਸਰੀਏ ਨਾਲ ਫਾਹਾ ਲਾ ਕੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਲਈ। ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਾਂ ਉਸਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਹੋਈ ਛੱਤ ਤੇ ਆਈ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਰੱਸੀ ਨਾਲ ਲਟਕਦੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਫਿਲਹਾਲ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਬਿਆਨ ਤੇ ਧਾਰਾ 174 ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਕੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਦੋਸਤੋ, ਸੋਨਾ ਹੋਇਆ ਸਸਤਾ, ਚਾਂਦੀ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਵੀ ਟੁੱਟੀਆਂ, ਜਾਣੋ ਕੀ ਹੈ ਭਾਅ। ਸੋਨੇ ਤੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਰੇਟਾਂ 'ਚ ਗਿਰਾਵਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। HDFC ਸਕਿਉਰਿਟੀਜ਼ ਮੁਤਾਬਕ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਾਜਧਾਨੀ 'ਚ ਸੋਨੇ ਦੇ ਰੇਟ 'ਚ 31 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ 10 ਗ੍ਰਾਮ ਦੀ ਟੁੱਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਸੋਨੇ ਦਾ ਰੇਟ 40,891 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ 10 ਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ। ਗਲੋਬਲ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਸੋਨੇ ਦੀ ਮੰਗ ਅਤੇ ਭਾਅ 'ਚ ਗਿਰਾਵਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰੁਪਏ ਦੇ ਮੁੱਲ 'ਚ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਘਰੇਲੂ ਸ਼ਰਾਫਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਪੀਲੀ ਧਾਤੂ ਦੇ ਰੇਟ 'ਚ ਕਮੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਸੋਨੇ ਦਾ ਭਾਅ 46,922 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ 10 ਗ੍ਰਾਮ ਰਿਹਾ ਸੀ। HDFC ਸਕਿਉਰਿਟੀ ਮੁਤਾਬਕ ਹਾਜ਼ਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਕੀਮਤ 'ਚ 372 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਦੀ ਟੁੱਟ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਾਜਧਾਨੀ 'ਚ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਕੀਮਤ 66,072 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਦੋਸਤੋ, ਜੰਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਜਰਨੈਲ ਨੇ ਕਿਉਂ ਛੱਡਿਆ ਮੈਦਾਨ, ਹੁਣ ਕੌਣ ਲਾਊ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਬੇੜਾ ਪਾਰ। ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸਲਾਹਕਾਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸਤੀਫੇ ਮਗਰੋਂ ਸਵਾਲ ਉੱਠ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਆਖਰ ਜੰਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਜਰਨੈਲ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਕਿਉਂ ਛੱਡਿਆ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਇਸ ਦੇ ਕਈ ਕਾਰਨ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਪਹਿਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਕੌਮੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਨਿਭਾਉਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਚਰਚਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਦੂਜਾ, ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਿਚਾਲੇ ਰੇੜਕੇ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਬਾਰੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ
सुनवाई चल रही है। इसलिए उन्होंने किसी विवाद तो पहला ही अहदे तो लांबे होना समझा है। दस दिए कि पंजाब सरकार ने 1 मार्च 2021 प्रशांत किशोर को बतौर प्रमुख सलाहकार कैबिनेट मंत्री का रुतबा देने तो इलावा बकायदा इतने सिविल सकत्रेत दफ्तर भी दिता होया सी। पंजाब सरकार वालों वड्डा अमला फैला दफ्तर च तैनात किया होया सी, जिस च एक PA, एक PS, एक कलर्क, एक ऑपरेटर ते दो चपड़ासी शामिल हैं। दिलचस्प है कि साबका बॉक्सिंग कोच लाभ सिंह ने पंजाब ते हरियाणा हाईकोर्ट विच प्रशांत किशोर की बतौर प्रमुख सलाहकार नियुक्ति नूं चुनौती दे दित्ती सी, पर हाईकोर्ट ने यह पटीशन खारज कर दित्ती सी। पटीशनकर्ता तरफों इस मामले नूं सुप्रीम कोर्ट विच पटीशन पाई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब सरकार ते प्रशांत किशोर नूं नोटिस जारी कर दिता। अगली खबर दोस्तों, दो जां दो तों वध कोरोना दे केस पाए जाण ते स्कूल नूं 14 दिन लई रख्या जावे बंद। सार्स कोविड 2 की दूजी लहर तो बाद स्कूलों दोबारा खोलने के मद्देनज़र सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने सारे सिविल सर्जनों माहर कमेटी वालों सिफारिश किए SOPs अनुसार स्कूलों में कोविड 19 की निगरानी करना यकीनी बनाने के निर्देश दिए। सिद्धू ने कहा कि स्कूलों के प्रबंधकों की यह जिम्मेवारी है कि वह अपने अध्यापक स्टाफ और विद्यार्थियों कोविड 19 की रोकथाम के उपावों बारे जागरूक कर। उन्होंने कहा कि स्कूलों और इस विचलियां वार बार छूण वालियां सतावां दी रोजाना सफाई अते रोगाणु मुक्त करन लई समां सारणी तैयार करनी चाहीदी है अते हत्थां दी सफाई नूं यकीनी बनाउणा चाहीदा है। सिद्धू ने स्पष्ट किया कि जेकर एक क्लास में कोविड 19 के एक केस की पुष्टि हो जाती है तो क्लास में 14 दिन मुअत्तल क्वारंटीन कर दिया जाए, और जेकर स्कूल में दो या दो तो वध कोविड 19 के केस पाए जाते हैं तो स्कूल में 14 दिन लई बंद रखा जाए। उन्होंने कहा कि जेकर किसी शहर या कस्बे या ब्लाक के एक तिहाई स्कूल बंद हैं तो उस खेत्र के सारे स्कूल बंद कर दिए जाण। अगली खबर दोस्तों, जलंधर की सुरजीत हाकी अकैडमी ने भारतीय टीम को दिए 9 अनमुल खिडारी जिन्हें वधाया भारत का मान। टोक्यो ओलंपिक च भारतीय हाकी टीम ने 41 साल बाद कांसी तमगा भारत की झोली पाया है। भारतीय हाकी टीम ने 1980 च सोन तमगा जितया सी ते उस समय भारतीय हाकी टीम का सुनहरी दौर चल रहा सी। टोक्यो च भारत ने जर्मनी नूं 5-4 नाल हरा के कांसी का तमगा जित के इतिहास रच दिता है। जिक्रयोग है कि जलंधर की सुरजीत हाकी अकैडमी चो ट्रेनिंग प्राप्त 9 खिडारी ओलंपिक च भारतीय हाकी टीम वालों खेडे जिन्हें भारत का मान सारी दुनिया च वधाया। सैमी फाइनल मुकाबले च 2 गोल करने वाले खिडारी सिमरजीत सिंह, 1 गोल करने वाले हार्दिक सिंह जां फिर ओलंपिक च भारत की अगवाई करने वाले कप्तान मनप्रीत सिंह सारे ने इस अकैडमी तो ट्रेनिंग ली है। ओलंपिक सुरजीत हाकी अकैडमी के मुख कोच अवतार सिंह ने दसिया कि सुरजीत हाकी अकैडमी 2005 स्थापित किया गया सी, जिसने भारत लई लगभग 30 खिडारी तैयार किए हैं। अवतार सिंह का मानना है कि भारतीय हाकी इस प्रक्रिया का इनाम पा रही है। अगली खबर दोस्तों, आप दे अकाली दल तो बाद हुण कांग्रेस ने कीता ऐलान, पंजाब वासियों नूं देंगे 3 रुपए प्रति यूनिट बिजली। पंजाब च महंगी बिजली नूं लैके सियासत तेज हो गई है। आउंदियां विधानसभा चोणां नूं लैके पहलां जिथे आम आदमी पार्टी लोकां नूं 300 यूनिट बिजली मुफ्त देण दा ऐलान कर चुकी है, उत्थे श्रोमणी अकाली दल ने भी 400 यूनिट बिजली मुफ्त देण दा ऐलान किया है। हुण कांग्रेस भी लोकां नूं सस्ती बिजली देण दे हक च उतर आई है। कांग्रेस प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू ने ऐलान किया है कि असीं लोकां नूं 300 या 400 यूनिट बिजली नहीं सगों 3 रुपए प्रति यूनिट बिजली देंगे। उन्होंने कहा कि असीं लोकां नूं मुफ्त बिजली देन दा वादा नहीं करते, पर लोकां नूं सस्ती बिजली जरूर देंगे। अगली खबर दोस्तों, तीजे दिन भी नहीं लगा पायलटां दा सुराग। पठानकोट रणजीत सागर डैम की झील च बचाव कार्य तीजे दिन भी जारी हैं। दिल्ली तो आए गोताखोरों वालों लापता पायलटों की भाल की जा रही है। वर्णनयोग है कि 3 अगस्त को फौज का हैलीकाप्टर क्रैश होकर रणजीत सागर डैम की झील में डिग गया सी। हैलीकाप्टर का कुछ हिस्सा बचाव टीम वालों उस दिन ही कढ लिया गया सी, पर पायलटों की भाल जारी है। जानकारी अनुसार हैलीकाप्टर डिगण वाली जगह की डूंघाई 150 मीटर है। इस समय इस बचाव कार्य लई दिल्ली तो विशेष टीम दे नाल जल सेना नूं भी लिया जा रहा है तां जो पायलट ते सह पायलट दी जल्द तों जल्द खोज कीती जा सके। पर दुख दी गल इह है कि बचाव कार्य दे तीजे दिन भी पायलटां दा पता नहीं लग सकिया। अगली खबर दोस्तों, जलंधर शहर च गंदगी कारण फैलिया वायरस, बुखार, डायरिया ते खंघ वर्गियां बीमारियां।
स्वच्छ भारत मिशन तहत आई करोड़ों की ग्रांट नूं जलंधर नगर निगम सिर्फ जागरूकता ते ही खर्च कर चुका है। इस तों इलावा लोगों कोलों टैक्स के रुपए विच इकट्ठे किए गए खरबां रुपए भी शहर की साफ सफाई व्यवस्था से अंजाई रोड़े जा चुके हैं, पर अज शहर दीआं सारीआं मेन सड़कां ते कूड़े दे वड्डे वड्डे ढेर आम देखण नूं मिल रहे हैं। शहर विच फैली गंदगी कारण अज वायरस बुखार डायरिया ते खंघ वर्गीआं बीमारियां ने शहर नूं घेरिया होया है। सारे हस्पतालां दीआं ओपीडीज फुल हन अते गली मुहल्ले विच स्थित डाक्टरां कोल भी मरीजां दीआं कतारां आम देखीआं जा सकदीआं हन। इस दे बावजूद जलंधर निगम ने शहर की सफाई व्यवस्था नूं चाक चौबंद रखण लई कोई कदम नहीं चुक्या ते ना ही बरसातां दे मद्देनज़र कोई विशेष मुहिम ही शुरू कीती। अज शहर विच बरसातां दा पानी जगह जगह कूड़े विच मिक्स हो के नरक वर्गा माहौल पैदा कर रहा है अते बदबू दे मारे लोकां दा बुरा हाल है, पर फिर जलंधर निगम दे अधिकारियां अते निगम दी सत्ता ते काबज कांग्रेसियां वल्लों इस पासे ध्यान नहीं दिता जा रहा, जिस कारण लोकां विच काफ़ी नाराजगी वध रही है। इस हांजी हुण तक दी ताज़तरीन ते मुख खबरां, होर खबरां जानने लई चैनल नूं सबसक्राइब करो अते वीडियो नूं अपने दोस्तां ते परिवार नाल शेयर करना ना भुलना। धन्यवाद दोस्तों।